गाइस वेलकम टू द माय चैनल। गाइस आज मैं ये I10 ग्रैंड है तो आज मैं HLA के ऊपर वीडियो बनाने वाला हूँ। HLA बोलेगा तो जो टैपेट रहता है कुछ लोग बुलेट बोलते हैं, बट गाइस मैं जो टेक्निकली लैंग्वेज वर्ड है वही यूज़ करता हूँ और अदर वर्ड यूज़ नहीं करता हूँ। बेसिकली मेरा वही पर्पज़ रहता है। तो आज मैं उसके ऊपर वीडियो बनाने वाला और स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाऊंगा। कभी ऐसा इशू आया तो आप देख करके वीडियो सॉर्ट आउट कर सकते हैं। सो गाइस लेट गेट स्टार्ट मेकिंग वीडियो अबाउट दिस कार गाइस। आई एम टेलिंग टू एवरीवन गाइस, प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल और बेल आइकन को हिट ज़रूर करें। कुछ रहता नहीं, एक फिंगर टच रहता है। सो डू इट फर्स्ट वन देन डू एनीथिंग। तो गाइज आज मैं उसके ऊपर वीडियो बनाने वाला हूँ और स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाऊंगा क्या इशू है। अरे सर आराम से आराम से आराम से आराम से। तो ये आवाज़ है कैसे हाइड्रोलिक कैसे बोलते हैं इसको। तो चलिए रिप्लेस करना पड़ेगा। थोड़ा नॉर्मल रेस कर, 1500 RPM पकड़, 1500 RPM। बस बस। तो गाइस सब मैंने हाइड्रोलिक जितना वाल होता है सब निकाल दिया, आप देख सकते हैं सारे निकाल दिया है और मैं स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा अभी। इसके अंदर खाली वाल बचा, हाइड्रोलिक वाल सब निकाल दिया मैंने। मैंने अभी मंगा लिया हाइड्रोलिक वाल और गाइस इसको चेक करने का, कभी भी अगर ये दबाने के बाद हाथ से अंदर जा रहा है तो समझ जाना है ख़त्म, इसकी लाइफ ख़त्म है, इसका एंड ऑफ लाइफ हो गया है। तो ये रिक्वायरिंग टू रिप्लेस। और गाइस गाड़ी नॉक करेगी और एकदम HLA ख़राब हो जाने की वजह से गाड़ी में पिकअप भी नहीं आता है, बट इसमें से 4-5 वीक हो गया है। तो यही पहचान है, ये जूना है। तो गाइज नया HLA हाइड्रोलिक ऑयल में डुबा के रखने का, उसके बाद ही लगाने के, ऑयल से भरना मांगता है। और अभी इसमें एक भी नहीं दब रहा है, ये नया एकदम हार्ड है, ऐसा दबना नहीं मांगता है। तो ये नया है और जूना तो मैं रख दिया। तो ये प्रोसेस है लगाने का। तो गाइज ये नया है, अभी मैं ऑयल में डुबा के रखा हूँ और ये जूना है। तो ये प्रोसेस होता है कभी ऑयल में डुबा के रखने का पहले से। अगर 1 घंटा पहले डुबा के रखेंगे तो बहुत बेटर रहता है, जितना उसको टाइम देंगे उतना ही अच्छा रहता है, क्योंकि इसके अंदर ऑयल भरना मांगता है, नहीं तो नया HLA आपका फेल हो जाएगा। लगा दिया, चालू है। तो गाइस ये एरो कभी भी हुंडई गाड़ी में अपोजिट लगाने का, दोनों साइड रहना चाहिए। में लगा दिया, हो गया ऐसे लग। तो गाइस ये केम सॉफ्ट का डॉट इधर वाइट कलर आएगा, ये डॉट के सामने ये वाइट कलर है और इधर का वाइट कलर इसके सामने आएगा, ये वाइट कलर। ये डॉट के सामने आ जाएगा।
तो गाइस वैसे भी ऑलरेडी मैंने बहुत इंजन और रोलिंग किया और मेरा है, वीडियो देख सकते हैं नीचे जाके। और गाइस कभी भी कोई भी गाड़ी का टाइमिंग लगाओ, मैं हर बार बोलता हूँ हर वीडियो में, 2 राउंड घुमाने के बाद ही इंजन स्टार्ट मारने का। हमेशा 2 राउंड घुमाने का इंजन, उसके बाद चेक करने का, फिर स्टार्ट मारने का। घुमा घुमा घुमा, हाँ घुमा 2 राउंड, घुमा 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 2 राउंड घुमा दे, घुमा दे। 2 राउंड ज़्यादा होगा अपने ख्याल। ओके, थोड़ा सा रेस का 1500 RPM, एकदम स्मूथ हो गया गाड़ी। ओके, टैबलेट का नॉइज ख़त्म हो गया। बंद कर।